जय हिंद भाइयों। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं जो यूपी ट्रिपल एससी जूनियर असिस्टेंट 2019 का टाइपिंग टेस्ट चल रहा है उसी पर। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे एंट्री से लेकर एग्जिट तक। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोग जानते हैं कि जो टाइपिंग टेस्ट का सेंटर बना हुआ है वो एक ही जगह बना हुआ है, अलीगंज लखनऊ में। जो गवर्नमेंट ITI कॉलेज है उसी में सभी लोगों का टाइपिंग टेस्ट हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, 2 बैच में हो रही है, B1 और B2। लगभग 14,000 बच्चों को बुलाया गया है और लगभग एक दिन में 400 बच्चे बुलाए जा रहे हैं। मतलब एक बैच में 200 बच्चों का टाइपिंग टेस्ट चल रहा है। अब देखिए दोस्तों, वहाँ पे सबसे पहले जब आपकी एंट्री होगी तो वहाँ पे 3 से 4 ग्रुप बनाकर बच्चों का एंट्री कराया जा रहा है। ठीक, उसके पहले एंट्री से पहले अगर आपके पास मोबाइल है, बैग है, उसको सबसे पहले जमा करवाया जाएगा। उसके बाद आपको फिर से कोविड-19 का फॉर्म लेने के लिए कहा जाएगा, जो उसके आगे से ऑफिस से मिलेगी। वहाँ पे आपका टेम्परेचर मेजर किया जाएगा और वहाँ पे सिग्नेचर और फिर से आपका सीरियल नंबर जो भी हो उसको टिक करके वहाँ से आपको भेज दिया जाएगा। फिर से आपकी एंट्री होगी। एंट्री होने के बाद जैसे आपकी एंट्री होगी, गैलरी में चेयर पे आपको बैठाया जाएगा लगभग 20 से 25 मिनट। उसके बाद फिर से आपको ऊपर ले जाया जाता है। ठीक, वहाँ पे फिर से ले जाकर एक रूम में बैठा दिया जाएगा और वहाँ पे आपको कहा जाएगा कि अभी आधे घंटे के अंदर बायोमेट्रिक होगी। उसके बाद आपको फिर से बायोमेट्रिक वाले रूम में ले जाया जाएगा, जहाँ पे लगभग 28 से 30 बच्चों को एक ग्रुप में ले जाया जाता है, मतलब एंट्री कराई जाती है। उसके बाद आपका वहाँ से बायोमेट्रिक होगी, जहाँ पे एडमिट कार्ड पे स्टिकर लगता है। फिर से वहाँ पे आप सिग्नेचर करते हैं और फिर से जब बायोमेट्रिक हो जाती है दोस्तों, तो फिर से आप सभी लोगों को फिर से अगले रूम में लेके जाया जाएगा। वहाँ पे फिर से आपको एंट्री कराई जाएगी, मतलब आपको बस सिग्नेचर करना होता है और उस रूम में सभी लोगों को बैठा दिया जाएगा। वहाँ तक अभी सभी लोग क्रूतिदेव चाहे मंगल फांड करते हैं, वहाँ पे सभी लोग एक साथ बैठेंगे। जैसे सिग्नेचर सभी लोग का कंप्लीट होगा दोस्तों, उसके बाद वहाँ से फिर से आएगी सूचना कि जितने लोग मंगल फांड से हैं वो इस रूम में जाएं और जितने लोग क्रूतिदेव से हैं वो अगले रूम में जाएं। वहाँ पे फिर से आपको क्रूतिदेव और मंगल फांड का जो भी बच्चे अलग अलग रूम में बैठ जाते हैं, फिर से वहाँ पे सिग्नेचर कराई जाएगी। जैसे ही सिग्नेचर कंप्लीट होगा दोस्तों, उसके बाद 5 से 10 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, जहाँ पे आप लोग पानी पीना चाहते हैं, टॉयलेट बाथरूम जाना चाहते हैं, वहाँ पे जाएंगे। उसके बाद 10 से 15 मिनट के बाद आपको लैब में एंट्री करा दी जाएगी। लैब में जैसे एंट्री करेंगे दोस्तों, वहाँ पे लाइन से सभी लोगों को खड़ा होना होता है और लाइन से जैसे ही आप खड़ा होंगे, सभी लोग जैसे खड़े हो जाएंगे, उसके बाद वहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि सभी लोग एक एक सिस्टम पे बैठ जाए। बैठने का तरीका क्या है दोस्तों, तो वहाँ पे देखिए, जैसे आप सिस्टम पे बैठेंगे तो एक एक सिस्टम छोड़ के बैठना है। वहाँ पे अब आप सोच रहे होंगे कि सिस्टम किस प्रकार के हैं, तो देखिए दोस्तों, जो भी सिस्टम है बहुत ही बेस्ट हैं और जो भी आपको मतलब सिस्टम मिलेंगे वो सिंगल सिस्टम मिलेंगे। सिंगल जो टेबल आती है, रेडीमेड टेबल जो होती है, उस पर आपको बैठना होगा और एक सिस्टम छोड़ के बैठना है। अब चेयर के बारे में आप सोच रहे होंगे चेयर किस टाइप का, तो देखिए दोस्तों, जो चेयर आपको मिलेगी वो है राउंड टेबल, राउंड जो रोटेट करता है वो आपको चेयर मिल जाएगी और आपको सिंगल टेबल मिलेगा। रेडीमेड आप अगर कभी गए होंगे ख़रीदने सिंगल सिस्टम के लिए, तो आप देखे होंगे सेम टू सेम वही है दोस्तों। वो भी रेडीमेड ही है, जो इस समय छा गई है पूरी बाज़ार में, वही रेडीमेड वाली टेबल मिलेगी। कीबोर्ड आपको डेल का मिलेगा, लॉन्गिटेक का मिलेगा और एक प्रोडक्ट का भी मिल रहा है और एक बिना कंपनी, मतलब उस पर कोई प्रिंट नहीं है किस कंपनी की कीबोर्ड है। अब आप को वहाँ पे जैसे सभी लोग बैठते हैं, उसके बाद सभी लोग को MS वर्ड खोल के दिया जाता है। 2 से 4 मिनट ट्रायल करते हैं सभी लोग, सभी की चेक कर लेते हैं और चेक करने के बाद उसे मिनिमाइज़ करा दिया जाता है। जैसे इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि सभी लोग मिनिमाइज़ कर लें, तो मिनिमाइज़ करके और आपको फिर से लॉगिन करनी होती है। लॉगिन में अपना रोल नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ अब डालने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, वहाँ पे स्लैश एग्जाम्पल में दिया, लेकिन स्लैश का यूज नहीं करना है, डैश का यूज करना है, यानी कि माइनस की का यूज करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, आपको इंस्ट्रक्शन आएगा, 5-6 इंस्ट्रक्शन होंगे जो पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद फिर से आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि आप लोग प्रोसीड करें। जैसे ही प्रोसीड करेंगे दोस्तों, आपका जो टाइपिंग टेस्ट है, अब टॉपिक की बात करें दोस्तों, देखिए 23 जून से टाइपिंग स्टार्ट हो चुकी है और 23
जून से ही, हाँ 23 जून से टाइपिंग स्टार्ट हुई है और लगभग 28 जुलाई तक होना है। तो देखिए अलग अलग टॉपिक है दोस्तों, लेकिन देखिए सभी लोग का टॉपिक लगभग मिलता जुलता है, क्योंकि जब एक टाइपिंग टेस्ट हो चुकी है तो उसी के आधार पर सभी मतलब उसी से मिलता जुलता टेस्ट आपको दिया जाएगा, टॉपिक दिया जाएगा। कुछ इंग्लिश में लंबे वर्ड आ रहे हैं, लेकिन उससे घबराने की कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। जो भी आए, अगर आप प्रैक्टिस किए हैं तो आपका 100% निकलना तय है। और हिंदी की बात करें तो हिंदी भी लगभग मॉडरेट ही है। तो देखिए जैसे ही आप इंग्लिश टाइपिंग करते हैं, इंग्लिश टाइपिंग 5 मिनट की होती है और आपको 150 वर्ड कम से कम करना है, मतलब 30 की स्पीड मांगी गई है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, अगर आप सोच रहे होंगे कि अगर मेरी स्पीड आ चुकी है तो किस पे चेक हम करें, तो देखिए आपको बता दे रहे हैं, लेकिन इस चैनल से मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैंने ऑनलाइन इस पर प्रैक्टिस करता हूँ और करता था भी। जो indiatyping.com है उस पर मैंने लगभग 100 पैसेज इंग्लिश का दिया था। उस पर मैंने सभी पैसेज को आज भी मैं प्रैक्टिस करता हूं। और जो हिंदी का है वो भी इंडिया टाइपिंग से किया था। लेकिन आप पैटर्न देखना चाहते हैं कि किस टाइप के पैटर्न एग्ज़ाम में आ रहे हैं, तो merytyping.com सर्च करें और उस पर आप 5 पैसे दिए गए हैं, हूबहू वैसे ही पैटर्न हैं। अगर वहाँ पे टाइपिंग की बात करें दोस्तों, स्क्रीन पे किस फॉन्ट साइज़ की आ रही है टाइपिंग, तो लगभग 30 या 32 फॉन्ट साइज़ होगी। बहुत ही बेस्ट फॉन्ट साइज़ है दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। कीबोर्ड एकदम बेस्ट मिल रहे हैं। फेल वही होंगे दोस्तों जो अभी टाइपिंग स्टार्ट किए हैं। अगर वो मेहनत नहीं कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि हाँ वैसे हो जाएगा, तो उन लोगों को वो लोग कतई विश्वास ना करें कि हाँ टाइपिंग टेस्ट निकल जाए, क्योंकि वहाँ प्रेशर हो जाता है दोस्तों। 10 मिनट टाइपिंग है, 10 मिनट हड़बड़ी में बीत जाएगी दोस्तों। 5 मिनट आप जानते हैं कि एग्ज़ाम होता है, ठीक। एग्ज़ाम में चाहे कोई भी बैठ जाए उसको पसीना छूटने लगती है, बेचैनी हो जाती है, और वो भी 5 मिनट की टेस्ट है। तो समझिए कितना एक कठिन दौड़ होता होगा दोस्तों 5 मिनट का। लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करते हैं, डेली आप अपना मेंटेन करते हैं एक्यूरेसी, और डेली आप indiatyping.com और merytyping.com पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपका 100% वहाँ पे आप क्वालिफाई होंगे और वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। जैसे ही आपकी इंग्लिश टाइपिंग 5 मिनट की कंप्लीट होगी, फिर से आपको 2-3 मिनट का टाइम दिया जाएगा हिंदी, मतलब दोनों में गैप है मुश्किल से 5 मिनट का। फिर से आपको हिंदी के लिए वही प्रोसीड करना है। प्रोसीड के बाद आपका हिंदी का जो पैसेज जो ओपन होके आएगा, फिर से आपको सभी लोग को बोला जाएगा रेडी, सभी लोग रेडी होंगे, उसके बाद टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी। 5 मिनट की टाइपिंग हिंदी की भी होगी। अगर हिंदी समाप्त होती है दोस्तों, तो फिर से वहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि सभी लोग अब जा सकते हैं। वहाँ पे सबमिट करने के बाद सभी लोग वहाँ से निकल जाते हैं। उसके बाद फिर से अपना बैग और जो भी हम सबमिट किए होते हैं वो लेकर फिर से हम अपने घर के लिए रवाना हो जाते हैं। तो यही है दोस्तों, एंट्री से लेकर एग्जिट तक बस यही है। लगभग 2 से ढाई घंटा आपको टोटल टाइमिंग लगेगी। चाहे आप B1 में हो, B2 में है, ये दिक्कत छोड़ देंगे क्या टॉपिक मिलेगा। टॉपिक लगभग सभी लोगों का दोस्तों बदल के मिल रहा है। मान लीजिए कभी बैंकिंग पे दे रहा है तो वही GDP पे दे रहा है। मतलब लगभग वर्ड की जो लेंथ है वो लगभग सेम है, मतलब जो करैक्टर उसमें आ रहे हैं वो लगभग सेम आएंगे। क्योंकि अगर किसी का टफ और किसी का लो नहीं होगा, सभी लोग का एक ही जैसा टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, पैसेज बदल के आ रहे हैं। तो आप कतई टेंशन ना लें, बेचैन ना हो कि मेरा टाइपिंग टेस्ट क्या होगा दोस्तों। अभी आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। जिनका 28 जुलाई को हो उनके लिए तो अभी 1 महीना टाइम है दोस्तों। तो आप लोग प्रैक्टिस करते रहें merytyping.com और indiatyping.com पे आपका सिलेक्शन कंफर्म होगा। बस आप प्रैक्टिस करें। धन्यवाद दोस्तों।